आप देख रहे हैं कि वैक्यूम हो रहा है। वैक्यूम होगा फिर गैस चार्ज होगा। ये देखिए कंप्रेसर जो वेल्डिंग हो चुका है। ये मैं हूँ, देख सकते हैं। ये पैकेज टाइप, डबल स्टेज पैकेज टाइप वैक्यूम हो रहा है। चलिए देखिए, ये मैंने गैस लगा कर वैक्यूम के लिए डाला है सेक्शन एडजस्ट चार्ज में। देखिए, देख सकते हैं चार्ज।